आप सोचते होंगे कि बाइक या कार सबसे तेज भागता है, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ जानवर ऐसे हैं जो इतनी स्पीड से दौड़ते हैं कि उनकी रफ्तार देखकर दिमाग हिल जाता है, और एक जानवर तो ऐसा है कि पलक झपकते ही हमारे सामने से गुजर जाएगी। नंबर 3 पर है शुतुरमुर्ग। ये पक्षी उड़ नहीं सकता, लेकिन जमीन पर 70 से 80 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ सकते हैं। नंबर 2 पर है वाटर हॉर्स। ये घोड़ा लगभग 70 मीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है और लंबे समय तक दौड़ता रहता है। और नंबर 1 पर है चीता। जी हाँ, दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर है, जो 100 से 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भाग सकता है। बेशक मेरे अल्लाह ने जानवरों को भी अनोखी